फोर्स के अंदर ऐसे चाबी है। हालांकि ये जो चाबी है ये मैकेनिकल की है, इंडियंस की है, दूसरा कीज भी है। ये टर्न हो गया फुल। अब जैसे घुमाते हैं राइट टर्न, यहाँ वाइब्रेशन सी है, यहाँ वाइब्रेशन सी है एंड पे, फिर ऐसे पूरा घूम गया। फिर जैसे लेफ्ट लेते, लेफ्ट के यहाँ वाइब्रेशन सी है। चलो तुम गाड़ी निकालो। और राइट लेते, राइट की एंड में वाइब्रेशन है, यहाँ वाइब्रेशन है ये जगह। तो दो चीज़ें हो सकती है इसके अंदर, एक तो स्टीयरिंग रैक है, स्टीयरिंग पंप है। स्टीयरिंग रैक होता तो घट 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 करके नॉइज होता है इसके अंदर इस टाइप की, लेकिन जो पंप का जो इशूज़ है तो पंप के लिए जो इस टाइप से जो कंप्लेंट्स आता है ना, तो ये सबसे पहले तो पंप का ही होता है। तो हमने उसको भी खोल के चेक करना है, तो चेक करके फिर अपडेट करते हैं सर आपको।